बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आपकी बाजी आपके लिए एक बहुत ही अच्छा खांसी के लिए टोटका लेके आई हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि अक्सर खांसी जब स्टार्ट हो जाती है तो वो बहुत लंबा अरसा जो है वो रहती है और बहुत इरिटेशन इससे होती है। तो इसके लिए आपको एक हमारी फैमिली के बहुत बुज़ुर्ग थे, उन्होंने हमें बताया और मैंने जब भी इस टोटके को किया तो मुझे ख़ुद से भी बहुत फ़ायदा हुआ। आप एक अमरूद लें, अमरूद को गोल गोल काट लें और उसके बाद तवे पे आप इसको हल्का सा सेक लें। सेकने के बाद आप इसके सारे पीसेस जो हैं थोड़े गरम गरम खा लें। पूरा अमरूद इस तरह आप खा लें। आप देखेंगे 1 या 2 दफ़ा ऐसे करने से आपकी खांसी को कितना आराम आया। ये इतना बेहतरीन टोटका है, जिसको भी बताया उसको इससे बहुत फ़र्क पड़ा और ये वैसे भी बहुत ही पुराना कदीमी टोटका है। तो मैंने भी बहुत दफ़ा किया तो मुझे बहुत फ़र्क पड़ा। मैंने सोचा कि अब दोबारा सर्दी आ रही है और आपको पता है खांसी की शिकायत अक्सर लोगों को बहुत देर तक रहती है। तो आप ये ऐसा टोटका है कि इसे ज़रूर आज़माइएगा और उसके बाद आप अपने कमेंट में मुझे इसका फ़र्क ज़रूर बताइएगा खाने के बाद। तो इंशाअल्लाह आपको इससे बहुत फ़ायदा होगा। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। आपकी बाजी।